नमस्कार दर्शक बंधु। तो आपण देखु गोटे गाईटे हॉलिस्टीन गाई ये क्रॉसफिट रे अच्छी आज जाइथुन गाई देखिया तो गाईटे बहुत भल अच्छी। तो दुई थर छुआ देछि और क्षीर भी 8 ରୁ 9 लीटर पाखापाखि क्षीर दूची। गाईटीर रेट कहते से 20,000। तो आपण मानु जदि गाईटी पसंद हो तो कमेंट रे जणाइबे। आर मु फार्म को आसला परे मु मिल्किंग वीडियो करमी।